बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुशामदीद, वेलकम, सुस्वागतम टू द चैनल लेट्स लर्न विद मोहम्मद याकूब। डियर स्टूडेंट्स, ई की आवाज, ई की आवाज, काय की आवाज, ई की आवाज, ई की भी निकलती है, ई की आवाज ई की भी निकलती है, ई की आवाज ए की भी निकलती है। Dear students, let's understand with the examples. Dear students, ई की आवाज कभी ई की, कभी ई की और कभी ए की निकलती है और कभी ई साइलेंट भी होता है। Let's understand with the examples. Dear students, listen and repeat. Listen and repeat. English, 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 exam, exam, example, example, enable, enable, essential, essential, emotion, emotion, even, event, event, energetic, energetic, eventually, eventually, me, he, she, keep, weep, beep, peep, leap, reap, heap, egg, else, enjoy, empty, entry, editor, election, economic, education, experience, come, peace, please, face, office, before, amuse, apple, arrows, program. डियर स्टूडेंट्स, इस तरह ई की आवाज कभी ई की, कभी ई की और कभी ए की और कभी ई साइलेंट होता है। जब आप प्रैक्टिस करेंगे इन अल्फाजों की तो खुद ब खुद नए अल्फाजों को किस तरह इस्तेमाल करना आप खुद ब खुद समझ जाएंगे। और जब कभी आपको मुश्किल जाती है तो अपने असातिज़ा कराम की रहनुमाई हासिल कीजिए। बस आज के लिए इतना ही। कीप ऑन प्रैक्टिसिंग एट होम। गुड बाय, अल्लाह हाफिज।